हेलो दोस्तों, राम राम। आप लोगों का स्वागत है माँ चंद्रिका पाइप फैक्ट्री एंड हार्डवेयर की गोदाम में आ चुका हूँ मैं आलोक प्लम्बर महुआ। और जो कि आप देख सकते हो माँ चंद्रिका पाइप फैक्ट्री के गोदाम में, जो कि खजुराहो रोड लौड़ी रोड के बीचों बीच पड़ता है। और ये संजय भैया ने यहाँ और राजू भैया ने यहाँ पे बरमूदा सीट वगैरह का यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर बन चुके हैं। और यहाँ पे हर प्रकार की सीट बन जाएगी आपकी, वेस्टर्न सीट, वालिंग सीट, वन फीस सीट, काउंटर वाश बेसन, सादा वाश बेसन। और यहाँ पे देख सकते हो माल कितना सारा स्टॉक पड़ा हुआ है। ये इंडियन सीट वगैरह बहुत सारी सीट देख सकते हो। वहाँ तक पूरा माल, यहाँ पे पूरा बरमूडा का माल, बरमूडा की टेल, आपको सारा माल स्टॉक पड़ा हुआ है। आप अगर थोक में भी माल ऑर्डर करते हैं तो संजय भैया की तरफ मिल जाएंगे। और ये हमारे राजू भैया, तो राजू भैया